जयपुर के चौमू कस्बे में मस्जिद के बाहर रेलिंग लगाने और सड़क पर अतिक्रमण को लेकर शुरू हुआ विवाद हिंसा में बदल गया था। पुलिस कार्रवाई के दौरान पत्थरबाजी हुई। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के निर्देश के बाद प्रशासन ने आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करना शुरू कर। चलिए आपको बताते हैं इस बुलडोजर एक्शन के पीछे की पूरी कहानी। यह बवाल शुरू हुआ जयपुर के करीब 40 किलोमीटर दूर स्थित चौमू बस स्टैंड क्षेत्र में कलदारी मस्जिद के पास। लंबे समय से अतिक्रमण की शिकायतें मिल रही थी। दिसंबर 2025 के अंतिम सप्ताह में इन्हें हटाने की कोशिश शुरू हुई थी। इसके बाद 25 दिसंबर की रात मस्जिद समिति और नगर निगम के बीच बातचीत हुई थी। बैठक में सड़क पर पड़े बड़े पत्थर हटाने और सहमति बनी थी।